यदि रात को कुत्ते के रोने की आवाज़ आए तो समझ जाएं होने वाली है ये घटना। हमारे हिंदू शास्त्र में हर किसी चीज़ का शुभ और अशुभ अर्थ होता है। इन्हीं में से एक है कुत्तों का रोना। जी हाँ, हिंदू मान्यताओं के अनुसार यदि घर के आसपास कोई कुत्ता रोता है तो इसका मतलब होता है कि कुछ अशुभ होने वाला है। इतना ही नहीं, यदि कुत्ता किसी घर के सामने रोए तो इसका मतलब होता है कि उस घर में कोई बड़ी विपत्ति आने वाली है। ऐसे में कुत्ते के रोने के पीछे की वजह के बारे में पता होना ज़रूरी है। आज का हमारा लेख इसी विषय पर है। आज हम आपको अपने इस लेख के माध्यम से बताएंगे कि कुत्ते के रोने के पीछे क्या कारण हो सकते हैं। पढ़ते हैं आगे। कुत्ता रोने का मतलब क्या होता है? ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि रात के समय कुत्ता रोता है तो इसका मतलब ये है कि उन्हें अपने आसपास पूर्वज या आत्मा दिखाई दे रहे हैं। उन्हें देखकर कुत्ते अचानक से रोना शुरू कर देते हैं। ऐसी मान्यता है कि कुत्ते खुद की देखने और सोचने की शक्ति इंसानों के मुकाबले बहुत तेज़ होती है। ऐसे में वे नकारात्मक चीज़ों को भी जल्दी भांप लेते हैं। इससे अलग ये भी मान्यता है कि यदि कुत्ता रात के समय अचानक से भौंकना शुरू कर देता है तो इसका मतलब ये है कि कोई अनहोनी होने वाली है। रात हो या दिन, दोनों ही वक्त कुत्तों का रोना अशुभ माना जाता है। यदि आपके घर में पालतू कुत्ता है और वो अचानक से रोना शुरू कर दे या उसकी आंखों से आंसू आने शुरू हो जाएं तो इसका मतलब ये है कि उस घर पर या उस घर में कोई बड़ा संकट आने वाला है। ऐसे में सतर्क होने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। ऐसे ही और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल धार्मिक टेल्स को।